अगर आपका कूलेंट टैंक इस तरह से खोल रहा है जो मैं दिखा रहा हूँ, जैसे ही मैंने गाड़ी स्टार्ट किया आप देख रहे हो कूलेंट किस तरह से निकलने लग गया है। इस तरह से अगर हो रहा है तो इससे 110% क्लियर हो जाओ कि आपके जो हेड गैस्केट है वो कट चुके हैं और इस तरह से गैस बना रहा। और आप जैसे ही स्टार्ट करोगे ना, सारे कूलेंट आपका निकल जाएगा। आप देख रहे हो किस तरह से निकल रहा है। अब थोड़ी देर स्टार्ट करोगे आपका इस तरह से सारा कूलेंट बह जाएगा। इससे आपका रेडिएटर जाम हो सकता है, फ़ैन नहीं चल रहा तो भी हो सकता है। आप इसे चेक करवाओ।